subscribe now and press the bell icon. Never miss an update. मॉर्निंग जमा साहे तो थोड़ा उन्हें के रस्तो दिता मॉर्निंग के ताके हुए आते ही वेरांडे में वही सके मथे दिखे ते भी जगह आए मथे हले आ जाना सबनी मम्मी के तमा साहे थोड़ो थोड़ो ते सुनी तो थोड़ो थोड़ो बाबा दे बोले अंदर सलामा सुनी तो आज थोड़ो थोड़ो ते सुनी तो जगह थी माशाल्लाह माशाल्लाह सुनी तो बराए जहूरे इमाम जमाना अरे हिस्सलाम बोले अंदर सलामा मते जगह ते जगह काफी भैया मते أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي لا يبلغ مدحته القائلون ولا يحصي نعماءه العادون ولا يؤدي حقه المجتهدون الذي ليس لصفته حد محدود ولا نعت موجود ولا وقت معدود ولا اجل ممدود فطر الخلائق بقدرته ونشر الرياح برحمته صلاة والسلام على الرسول المسدد المصطفى العمجد المحمود الاحمد سيدنا ومولانا ومولى الكونين جد الحسن والحسين عاني ابو القاسم محمد وآله الطيبين الطاهرين المعصومين الذين قال الله انما يريد الله ليذهب عنكم الرجس اهل البيت ويطهركم تطهيرا لعنة الله على أعدائهم أجمعين من يوم عداوتهم إلى قيام يوم الدين أما بعد قال الحكيم في قرآن الكريم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا وكنتم شفا حفرة من النار فأنقذكم منها كذلك يبين الله لكم آياته لعلكم تهتدون صلوات بانی مجلس اعضاء جناب برادرم دیدار حسین شیخ کے مرحومین اور آپ سب کے مرحومین کے لیے مرحوم غلام نبی شیخ مرحوم محمد بخش شیخ مرحوم غلام علی شیخ مرحوم نظر علی شیخ اور اس بارگاہ سے وابستہ اس شہر سے وابستہ مرحومین مومنین رحم اللہ من قبل الفاتحہ بسم اللہ الرحمن الرحیم الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد
اللهم صل على محمد وعلى محمد مغفرت کے لیے برکت الصلوات سورہ مبارک آل عمران کی دو آیتیں میں نے پڑھی ہیں اور دونوں آیتوں کا ایک دوسرے سے تعلق ہے, اس لیے ارشاد حضرت حدیت کچھ یوں ہوا, یا ایوہ الذین آمنوا اے صاحبان ایمان اتقوا اللہ حق تقاتہ, تقوی پروردگار کا حق ادا کرو. بات مومنوں سے ہو رہی ہے, اس کا مطلب یہ ہے کہ ہر مومن متقی نہیں ہے. مومنوں کو دعوت تقویٰ ہے. اللہ انسانوں میں جب کسی سے پیار کرتا ہے تو اسے مسلمان بناتا ہے, اور جب مسلمانوں میں کسی سے پیار کرتا ہے تو اسے مومن بناتا ہے. اور مومنوں میں اگر کسی سے پیار کرتا ہے تو اسے متقی بناتا ہے. جب متقیوں کا کمال نظر آئے تو اسے علی کہا جاتا ہے. صاحبان ایمان سے مخاطب ہے, اتقوا اللہ تقوی پروردگار اختیار کرو, مگر اس کا حق ادا کرو. پسند کا تقوی نہیں, مطلب کا تقوی نہیں, لالچ کا تقوی نہیں, اپنے مفاد کا دین نہیں. اپنے مفاد کے لیے متقی نہیں بنو. بغیر استری کے کپڑے, اونچی نیچی شلوار, بٹن ٹوٹے ہوئے, کبھی استری کی نہیں کپڑوں پر, ہاتھ میں لمبی سی تسبیح. اسلام جملہ دے رہا ہوں, پن و عقل میں بہت عرصے بعد حاضری ہے. اسلام اسلام حلیوں کا نام نہیں ہے. خبردار خبردار, حلیا دیکھ کر, بڑی گاڑی دیکھ کر, اونچا بنگلہ دیکھ کر گھبرانے کی ضرورت نہیں ہے. میں اور آپ جس جگہ بیٹھے ہیں وہاں عینک تبدیل کروائی جاتی ہے. یہ مجلس, یہ فرش اعضا دید بدلنے کی جگہ ہے. یہاں بیٹھنے والا, یہاں بیٹھنے والا حسینی عینک سے دیکھتا ہے. شیشوں کی اینک لگائیں گے تو شلجم بھی چکندر نظر آئے گا. اللہ اس مجلس میں ہمیں اس لیے لے کر آیا ہے تاکہ ہم حسین کی اینک سے دیکھیں, اور جو حسین کی اینک سے, حسینی اینک سے دیکھتا ہے نا, وہ کسی سے مرعوب نہیں ہوتا. وہ ظالم کو تو حساب میں ہی نہیں لاتا. یہ تم نے صدیوں سے ہمارے ساتھ ظلم و زیادتی کا ایک تاریخ ہے. میں آپ پن و عقل کے مومنین اور مسلمین کی طرف سے کوئٹہ کے ہزارہ برادری کے ساتھ ہمدردی کروں. یہ تمہاری طرف سے ظلم و زیادتی کوئی پہلی دفعہ تو نہیں ہے. تم اور ہم میں فرق یہ ہے, اس فرش پہ بیٹھنے والوں کا انداز یہ ہے کہ ہم ظلم و زیادتی عبادت سمجھ کر کہ اس کے ذریعے سے اللہ کے دین کو تقویت ہو, ہم اپنی گردنیں پیش کر دیتے ہیں. ہمارا دشمن پاکستان میں اتنا بے وقوف ہے, جملہ دے رہا ہوں, اتنا بے وقوف ہے, وہ ہمیں مار کر مسترب ہے, ہم مر کے مطمئن ہیں.
होता है, जिसकी अच्छी पैकिंग है उसकी कीमत अच्छी है। मैं भी जो इस वक्त होलिए मैं हूं ना, जिस होलिए में ये भी पैकिंग है, तो खबरदार कपड़ों को देखकर, गाड़ियों को देखकर, बड़े मकानात को देखकर, किसी बाल बराबर भी वो किसी से रोक में आना, ये अली वालों का काम नहीं है। मेरे मौला चौथा दौर हुकूमत मेंबर पर बैठने जा रहे हैं, पहले जीने पर कदम रखा, दूसरे जीने पर कदम रखा, तीसरे जीने पर कदम रखा और उस जगह जाकर बैठे जहां मुस्तफा बैठते थे। अभी अली बैठे थे कि सरगोशी शुरू हुई, एक दूसरे के कान में कुछ कह रहा था, बराबर में मेंबर के साथ हजरत अम्मार यासिर बैठे थे। मौला ने आवाज देकर कहा, अम्मार ये क्या कह रहे हैं? कहा, मौला ये कह रहे हैं कि आप वहां बैठ गए जहां नबी बैठते थे। तो मेरे मौला अली ने फरमाया, मा हाज़ हिला आवाज, ये लकड़ियों का ढेर क्या है? नबी, मैं नबी के दोष पर बैठा हूं। बैत का सिलसिला जारी हुआ, मौला की बैत का सिलसिला, मौला से मोहब्बत और मुबारकबाद का सिलसिला। इसी असना में दरवाजे से एक शख्स दाखिल हुआ जिसे सिवाय अली के कोई नहीं जानता। मौला ने उनका एहतराम और ख्याल किया, कुछ देर गुफ्तगू की, वापस गए तो मौला दरवाजे तक छोड़ने गए, और फिर शागिर्द हो तो मालिक अश्तर जैसे, शागिर्द हो तो हमारे यासिर जैसे, बढ़कर कहा, मौला ये कौन था? फरमाया, ये अल्लाह के नबी खिजर थे, मुझे मुबारकबाद देने आए थे, और मुबारकबाद में उन्होंने मुझे एक हदिया दिया। या अली, वो हदिया क्या था? नजर तो नहीं आ रहा। तो अली तय कर रहे हैं कि हदिया सिर्फ मादी नहीं होता। मेरे अजीजों ने मोहब्बत फरमाई, अजरक और शाल दी मुझे, मगर ये शायद 2-4-10 साल के बाद फट जाए, ये हदिया खत्म हो जाएगा। हदिया तो हो, वो हो जो कभी खत्म ना हो। भाई न्याज नजर हमें मजलिसों में मिलती है, एक लिफाफा मिल जाता है, मगर वो हदिया मादी है, खत्म हो जाता है। तो मैं कितना खसारे में हूं जो इसके खातिर मजलिस पढ़ूं। आइम्मा ने न्याज दी है, जाकिरों ने ली है बस, लेकिन अगर मैं कहूं जी इतने लूंगा तो फिर मैंने तो कीमत लगा दी ना। हमने एक बहुत बड़ा इदारा बनाया, फिर उसे छोड़ दिया, तो छोड़ते वक्त उसके कोई 8 करोड़ के असासे थे। तो हमें एक साहब कहने लगे कि जी आप 8 करोड़ के असासे छोड़ देंगे? तो बराबर से एक साहब की आवाज आई, आपने मौलाना की 8 करोड़ कीमत लगा दी? तो इंसान के हाथ में ना अपनी कीमत लगवाए जी, ये मेरी कीमत, आपकी कीमत, हमारी कीमत नहीं है। अच्छा, बात कीमत की आ गई है तो मैं मौलाइयों को एक जुमला जरूर कहूंगा, ये दुनिया मतजरे औलिया है, अल्लाह ने इसे तिजारत गाह बनाया है, ये शॉपिंग मॉल है अल्लाह की तरफ से, यहां जितने लोग आए हैं ना वो बेचने और खरीदने आए, ये जमीन है ही बेचने और खरीदने की जगह। अब ये मेरी किस्मत है कि मेरा खरीदार मुझ जैसा हो जाए या मेरा खरीदार मेरा अल्लाह हो जाए, या मेरी मेहनत होगी, हमारी आपकी मेहनत होगी कि हमारा खरीदार कौन हो। जब बात खरीद और फरोख्त की आ गई तो कह दूं कि कायनात में सबसे अच्छा बेचने वाला और सबसे अच्छा खरीदने वाला कौन है? कुरान से हटकर बात नहीं हो रही, कुरान में बे और शिरा की बात है, खरीदने और बेचने की बात है। कायनात में सबसे अच्छा बेचने वाला कौन है और कायनात में सबसे अच्छा खरीदने वाला कौन है?
कायनात में सबसे अच्छा खरीदने वाला अल्लाह है, बेचने वाला अली है। होता है वही रेट भी तय करता है। फला फला ताजर जिसका सबसे अच्छा कारोबार है वही मार्केट के रेट तय करता है। जब सारी दुनिया के ताजर जमा हो जाते थे ना तो पूछते थे खतीजा क्या कह रही है, और जनाब खतीजा जो रेट मार्केट के फला जिन्स की इतनी कीमत फला जिन्स, तो फिर ताजरों को वही कीमत लगानी थी। अब सबसे अच्छा खरीदने वाला अल्लाह और सबसे अच्छा बेचने वाला अली। तो कायनात की इस मार्केट का सबसे अच्छा कारोबार करने वाला मौला अली, तो अली से ही पूछेंगे कि हमारी कीमत क्या है। तो मेरे मौला अली ने हमारी कीमत लगाई है। मेरे मौला फरमाते हैं फला तभी वहा इल्ल जन्ना, खबरदार अपने आप को जन्नत से कम ना बेचना। दिक्कत चाहूंगा अहले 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 दिक्कत से, मौला अली ने रेट लगा दिया हमारा कि कम से कम जन्नत, जन्नत से कम न बेचना। मैं इतने बड़े मजमे से एक सवाल कर रहा हूं कि ये कीमत हमारी कम से कम है या ज्यादा से ज्यादा? कम से कम है। मौला ने खुद फरमाया नहीं बेचना अपने आप को इल्ल जन्नत, जन्नत से कम नहीं बेचना। तो जन्नत हमारी कम कीमत है। हम गए बाजार में अमरूद खरीदने के लिए, ठेले पे रुके, हमने कहा जी मिसाल के तौर पर, उसने पूछा कि, हमने पूछा कितने का, उसने कहा जी मसलन इतने का, हमने कहा जी और कम कर दो, कहा इतनी तो मेरी खरीद है। तो वो जितने की खरीद होगी इतने में नहीं बेचेगा, कुछ बढ़ा कर लेगा, और कम से कम बढ़ा कर लेगा तो उसको कम से कम ये फायदा है। ज्यादा से ज्यादा अगर फर्ज कीजिए आपका दिल आ गया, आपने कहा जी एक किलो मैं जो है 5,000 रुपये का एक किलो लेता हूँ, 5 किलो कहेगा जी ज्यादा से ज्यादा पैसे मिल गए। मौला फरमा रहे हैं अपनी कीमत जन्नत से कम ना लगाना। जन्नत हमारी कम से कम कीमत है, ज्यादा से ज्यादा नहीं है। तो हमारी ज्यादा से ज्यादा कीमत क्या होगी? रिज़वान मिन अल्लाह, वही कीमत जो अली ने लगाई। मगर हम तो उस दर्जे तक नहीं पहुंच सकते जो कीमत मौला अली ने अपनी लगाई। हम नहीं पहुंच सकते, दिक्कत मेरे साथ है, हम नहीं पहुंच सकते ना। अब जरा कुरान मजीद सूरह मुबारक ज़ुमर की आयत सुनिए। इरशाद हो रहा है वसीकल लदीना इत्तकाउ रब्बहुम इलल जन्ना ज़ुमरा, कुछ अहले तकवा को जन्नत में धक्का देकर ले जा रहे होंगे और वो जाने को तैयार नहीं होंगे। कुछ अहले दोज़ख को दोज़ख में धक्का देकर ले जा रहे होंगे, तो ये तो समझ में आता है दोज़ख में तो धक्का ही देकर ले जाएंगे ना, लेकिन ये कैसे समझेंगे कि जन्नत में धक्का देकर ले जा रहे हैं। कुरान पुकार रहा है, सूरह ज़ुमर की आयत है कि कुछ लोगों को, मुत्तकियों को जन्नत में धक्का देकर ले जा रहे होंगे, वो जाने को तैयार नहीं होंगे। तो अहले महशर जो जन्नत के इंतजार में होंगे वो कहेंगे जी हमें तो जन्नत मिल रही, इन्हें मिल रही है, जाने को तैयार नहीं है। तो वो पूछेंगे फरिश्तों से मन हूं ये कौन है जो जन्नत में जाने को तैयार नहीं है। अब सुनिए जरा ज्यादा से ज्यादा कीमत। जब पूछा जाएगा ये कौन है जो जन्नत में जाने को तैयार नहीं है, तो फरिश्तों की आवाज आएगी हम उद्दासुल हुसैन, ये हुसैन हुसैन कहने वाले हैं। ये कहेंगे हमें उस जन्नत में नहीं जाना जहां हुसैन ना हो। कहा नहीं जन्नत में हुसैन, कहा नहीं पहले हुसैन,
तो ये ढूंढ रहे होंगे महशर में के मौला कहां है, और जैसे यहां आवाज दी जाएगी होशियार हुसैन इब्ने अली आ रहे हैं, तो ये जन्नत को पुश दिखा के मौला की तरफ भागेंगे, तब समझ में आएगा कि जन्नत से बड़ी कीमत क्या है। वक्त गुजार दीजिए, जालिम का आज होता है, मजलूम का कल होता है। अपने आप को कुछ दिन के लिए वक्त गुजार दीजिए, ये वक्त गुजर जाएगा, मुस्तकबिल वैसे ही तशय्यो का है। वाह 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 वाह, सुभान अल्लाह, कल हमारा है, कल हमारा है, इसलिए कि इमाम मेहदी हमारे हैं। सरदार हसनैन है, कल हमारा है इसलिए कि खातून कयामत सैयदा है। ये वक्त गुजारते हैं, वक्त एक जैसा नहीं रहता, मौत की मजलिस है, एक जुमला सुन लीजिए, ईसाले सवाब की मजलिस है, महमूद और अयाज एक ही सफ में खड़े हो गए, महमूद और अयाज ना कोई बंदा रहा ना कोई बंदा नवाज, महमूद गजनबी का नौकर था अयाज, बादशाह महमूद गजनबी, उसने अपने नौकर को दरबार में कुर्सी दी हुई थी, वजीरों के साथ बैठा था, तो किसी ने कहा जी वजीरों का कुर्सी पर बैठना तो बनता है, ये नौकर को आप कुर्सी पर क्यों बैठा था, उसने कहा मेरे पास इससे ज्यादा आदमी, इससे ज्यादा जहीन इंसान कोई नहीं है, नौकर जरूर है मगर जहीन है, मशवरा देता है मुझे। तो लोगों ने कहा जी आजमाइए, तो दरबार में बैठे हुए महमूद गजनबी ने कहा कि एक जुमला मुझे कहो जो मुझे गम में भी काम आए और खुशी में भी काम आए, जब बहुत खुशी मिले तब भी वो जुमला मुझे काम आए, जब बहुत गम में मुब्तला हो जाऊं तब भी वो जुमला मुझे काम आए। किसी ने कुछ कहा, किसी ने कुछ कहा, मगर वो जुमला पूरा नहीं उतरता था दोनों बातों पर। तो महमूद ने अयाज से कहा कि अयाज तुम बताओ एक एक जुमला, बहुत खुश हो जाऊं तब भी मैं सोचूं, बहुत गम में मुब्तला हो जाऊं तब भी मैं उसी जुमले को सोचूं। कहने लगे हुजूर ये जुमला ये वक्त भी गुजर जाएगा, सलावत पढ़ेंगे मोहम्मद व आले मोहम्मद, ये जो दूसरों को मशवरा दे रहे हैं ना कि तुम आगे चले जाओ, वो आगे चले जाए, कोई हादसा नहीं हो जाए यहाँ, इसलिए मैंने मजलिस रोक दी। ये सामने जो है, ये सामने जो है मम्मी के बिचार शायद थोड़ा थोड़ा अपने सुनी जो जगह थी, थोड़ा थोड़ा अपने सुनी जो जगह स्काउट के दोस्तन के इल्तमास आए, जाफरिया स्काउट के दोस्तन के इल्तमास आए, जेके मोमिन बीठा आहिनि, जेके अॻियां ख़ुशूसी लोही वारा दोस्त आहिनि, शाल वारा दोस्त आहिनि, गुज़ारिशात अॻे निकिरी अचनि जीअं पोयां दोस्तनि खे जॻह मिले। पर मोहम्मद वारे मोहम्मद बुलंद दर सलावात, इससे बुलंद और बेहतर सलावात नबी अल्लाह भी तो नहीं है, तो बैठ जाए, नहीं बैठ जगह।
सरकार को नहीं मोमिन के गुजारिश है इतने ही वही हो मेहरबानी बिस्मिल्लाह कबला इससे बेहतर और बुलंद सलवात है दोस्तों की गुजारिश है तो मजलिस का जारी और सारी है मेहरबानी करें तकद्दस जो बात मैं ये कर रहा था कि इस्लाम खुलियों का नाम नहीं खबरदार हदिया हदिया कैसा होना चाहिए माती हदिया तो खत्म हो जाएगा ना मौला अली ने निजाम दिया है कि हदिया कौन सा होना चाहिए फरमाया मुझे खिजर ने एक जुमला हदिया दिया अगर इस वक्त मजलिस में 2000 लोग बैठे हैं ना मिसाल है तो मेरा मेरी तरफ से हदिया ये है जो हदिये जुमले होंगे ना मुमकिन है इस बच्चे को कोई जुमला काम आ जाए और ये आदमी से इंसान बन जाए मुमकिन है मेरे उस भाई को कोई जुमला काम आ जाए वो इंसान से मुसलमान बन जाए वो मोमिन बन जाए वो मुत्तकी बन जाए तो एक असल में गुत्थी तो एक ही जुमले से एक लम्हे से गुत्थी समझती है एक तार जोड़ता है तो गाड़ी स्टार्ट हो जाती है तार टूटता है तो गाड़ी नहीं है सारी सारा सारी गाड़ी ठीक है तार कहीं से टूटा हुआ है तो थोड़ा छोटा सा तार होता है जो जोड़ जुड़ जाए तो फिर मामला ठीक हो जाता है ये इमाम हुसैन का इमाम बारगाह हुसैनी शिफाखाना है यहाँ बैठने वालों के अपने अल्लाह से तार जोड़ते हैं लिहाजा अगर कोई गुनाहगार मजलिस में आकर बैठे मुझे हक नहीं है कि मजलिस के बाद मैं उसको वैसे ही गुनाहगार मान लूं क्या मालूम उसका उसके मौला से ताल्लुक हो गया मुझे आंखों से आंसू टपके हो और रोते हुए उसने कह दिया हो कि मौला मुझे माफ भी कर दे एक लम्हे में माफी मिलेगी और खबरदार दीनदार दोस्तों से कह रहा हूँ नमाजियों से कह रहा हूँ कि बेनमाजियों से और किरदार के कमजोरों से नफरत में करो तुम किरदार के कमजोर लोगों से जब नफरत करते हो तो मसला तो उसका उसके अल्लाह का था कल अगर अल्लाह ने उसको माफ कर दिया तो तुम कहाँ खड़े हो गए जैसे दो सगे भाई लड़ रहे हो ना तो तीसरा गली वाला एक की पार्टी बाजी एक की तरफ दे रहा हूँ लोग कहते हैं भाई तुम क्यों साथ बीच में खराब हो रहे हो ये सगे भाई हैं कल दोस्त हो जाएंगे ये भी कहा जाता है अगरचे हमेशा ये बात सही नहीं है लेकिन कभी कभी ऐसा भी होता है तो खबरदार बद किरदार कम किरदार कमजोर किरदार लोगों से नफरत नहीं करनी उनसे प्यार करना है उनसे बात करनी है उनकी काउंसलिंग करनी है अभी क्या बात हुई कि जी सारे दीनदार लोगों से मैं मेरा एक हमारे तीन चार स्कूल भी हैं तो एक स्कूल में मैं गया तो हमारी प्रिंसिपल साहिबा कहने लगी कि मैं कुछ बच्चों को निकाल दूँ जो पढ़ते नहीं हैं मैंने कहा इसमें आपका क्या कारनामा है कारनामा तो तब होता जो न पढ़ने वालों को आप पढ़ाती पढ़ने वाले बच्चों को आप रख रही हैं और न पढ़ने वालों को निकाल रही हैं तो आपका तो कोई कारनामा नहीं हुआ ये बच्चे का कारनामा है जो पढ़ता है हमें हमें बहुत तवज्जो की जरूरत है इस्लाम खुलियों का नाम नहीं है इस्लाम रवैयों का नाम इस्लाम रवैयों का नाम मेरी चाल बताए कि हुसैनी जा रहा है मेरे तरीके बताएं कि हुसैनी जा रहा है फन व आकिल की मार्केट में लोग कहें शिया के पास अमानत रखवाओ वो धोखा नहीं देता सलाम ने मुझे एक हदिया दिया
والا فرما رہے ہدیہ یہ دیا کہ ما احسن تواضع الاغنیاء علی الفقراء خشیۃ باللہ, کتنا اچھا ہے کہ صاحبان ثروت لوگ فقیروں سے عاجزی کے ساتھ ملیں, تواضع کے ساتھ ملیں, انکساری اور نبڑک کے ساتھ ملیں. صاحبان ثروت پیسے والے لوگ فقیروں کے ساتھ اچھی طرح بات کریں, صاحبان ثروت لوگ مسکینوں اور فقیروں اور نادانوں کے ساتھ اچھے اخلاق سے بولیں. یہ حضرت خضر نے مجھے ہدیہ دیا ہے. مولا علی فرما رہے ہیں, اور جب خضر نے مجھے یہ کہہ دیا تو کہنے لگے علی آپ ابو الحکم ہیں, اب آپ بھی مجھے کچھ دیجئے. تو مولا علی نے فرمایا کہ میں نے بھی خضر کو ایک ہدیہ دیا. اب یہ خضر علیہ السلام کا ہدیہ آپ نے سن لیا, اب علی علیہ السلام کا ہدیہ سنیے. مولا علی نے فرمایا میں نے خضر کو ہدیہ دیا ما احسن تکبر الفقراء علی الاغنیاء ثقۃ باللہ, کتنا اچھا ہے فقیر امیروں سے اکڑ کر بات کرے. علی والا اور کسی سے پیسے کی بنیاد پہ دبے, علی والا اور کسی سے دولت کی بنیاد پہ ڈرے. مقدار میرے مولا علی کے دروازے پہ تھکے تو نہیں, مولا میرے گھر میں فاقے ہیں. حضرت فرمائے صبر کرو برداشت کرو, مولا متعلقین ہیں, بچے ہیں, مجھ سے جڑے ہوئے بہت سے لوگ ہیں جن کے کھانے کا, جن کے زندگی کا اہتمام میرے ہاتھ میں. مولا نے فرمایا وہ مٹی کا ڈھیلا پڑا ہے اٹھا کے لاؤ. مقدار مٹی کا ڈھیلا لے آئے. مولا نے فرمایا مقدار اس پہ کہو یا علی, بھائی یا علی میں بھی کہتا ہوں اور مقدار بھی کہہ رہے ہیں, تو یا علی میں مسئلہ نہیں ہے, زبان میں مسئلہ ہے. مقدار نے مٹی کے ڈھیلے پر کہا یا علی, وہ مٹی کا ڈھیلا سونے میں تبدیل ہو گیا. فرمایا جاؤ لے جاؤ اسے فروخت کرو, سونا ہے, اپنے متعلقین کے کھانے کا انتظام کرو. مقدار نے ایک پتھر اٹھایا اسے توڑنا شروع کیا, سونے کو ٹکڑا ٹکڑا کیا, چھوٹی سی ڈلی اٹھائی باقی سونا چھوڑ دیا. مولا کو سلام کر کے جانے لگے, مولا کی آواز آئی مقدار سونا چھوڑ کے جا رہے ہو؟ تو مڑ کر دیکھا بے ساختہ فرمایا میرے مولا میرے آج کے لیے کافی ہے. اللہ اکبر. مولا نے فرمایا مقدار لے جاؤ تمہارے کل کے کام آئے گا. اب سنیے ایک مولائی کا جملہ کیسا ہونا چاہیے. مولا نے فرمایا مقدار لے جاؤ تمہارے کل کے کام آئے گا. مقدار نے کہا مولا کل کی فکر وہ کرے جس کے پاس آپ جیسا مولا. چاروں ایک جملہ اور یہاں رک جاؤں گی. یہ ہولیے ہولیے جو وقت آتے ہیں نا ان سے ذرا ڈرے ڈرے رہیے. اگر کوئی دکان پہ بیٹھا تسبیح پڑھ رہا ہو نا تو اس سے تو کم نہ خریدیے, خریدیے گا تو تسبیح سے آپ کو گھیر رہا ہے. بھائی تم حج کر کے آئے ہو تو تم نے ہم پر احسان کیا ہے, تو میں
तुम जानो, तुम्हारा अल्लाह जाने, तुम्हारी इबादत कबूल हो। ये क्या हुआ कह रही, वो फला से नहीं अल हाज है। अच्छा, इतना माशाल्लाह इल्मी पुख्तगी है कि जिन्होंने एक से ज्यादा हज किए हों वो अलहाज। अलहाज उसे नहीं कहते जिसने एक से ज्यादा हज किया हो, जिसने हज भी ना किया हो वो भी अलहाज हो सकता है। अपने दिल को इतना पाक तो बनाओ कि काबा तुम्हारे पास आ जाए। दीन को इस्तेमाल करना, दीन को ढाल बनाना, सिर्फ सिफीन में ही कुरान नेजों पर नहीं उठे थे, हमारे शहर में भी बाद लोग कुरान को नेजों पर लिए फिर रहे हैं। कुरान वल कुरान लानहु, कितने ही कारियाने कुरान है जिन पे कुरान लानत करता है। वो है तो कहीं और का मगर कराची में रहता है। कहने लगा साजिद नकवी, शेख मोहसिन नजफी, शहनशाह नकवी मेरे सामने कुरान पकड़ पढ़ के दिखाए। कहने लगा साजिद नकवी, शहनशाह नकवी, शेख मोहसिन नजफी मेरे सामने कुरान पढ़ के दिखाए। तो मैंने जवाब दिया था, यहाँ भी तकरार कर वो कुरान खोल के बैठता है और सेक्स की बातें करता है, बेहयाई की बातें करता है, जिंसियात की बातें करता है, हत्ता मुगल्लिस गालियां भी दे रहा होता है कुरान खोल कर। तो मैंने उसे जहन में रखते हुए कहा, मैंने कहा अल्हम्दुलिल्लाह हमें तुम जैसा कुरान पढ़ना नहीं आता। जो कुरान को ढाल बनाते हो, सिर्फ आज ही आप देखें इस तरह के हरकतें आज भी हैं। अच्छा, थोड़ी सी कड़वी बातें तो मेरे मिजाज है, मैंने ये दो बातें, तो अगर एक दो बातें मैंने उधर कह दी तो एक दो बातें यहाँ भी तो कहूंगा। हाल आपका भी रजी अल्लाह ताला अनु नहीं है। हमारे यहाँ एक तादाद है जो घर पे अलम लगाती है, इलेक्शन आने वाला है, काम आ जाएगा, मफाद है इसलिए लगा लिया। थोड़ा सा और कड़वी बात करूं, बिस्मिल्लाह सब बोल नहीं रहे, थोड़े घबराए हैं। साल भर डीसी साहब से, कमिश्नर साहब से ताल्लुकात बनाए रखते हैं भाई, ये 3-6 रोजा तरावियां करवाते हैं। इधर हम भी कुछ कम नहीं है। एक बड़ी सालाना मजलिस होगी, बड़ी न्याज होगी और उस न्याज पे खर्चा ठीक ठाक होगा और साल भर ताल्लुकात चलेंगे। खुदा के वास्ते दीन को ढाल ना बनाओ। जो मुझ हुसैन के साथ चलना चाहता है, फल यर हल माना, वो अपनी जात की नफी करे। जब तक जात की नफी नहीं होगी ना, उस वक्त तक काफिला हुसैनी में हमें शामिल नहीं किया जाएगा। मैं 2 घंटे तक अगर गुलाब बेचने वाले की दुकान पर बैठ कर आऊं तो 4 घंटे तक मेरे अंदर से गुलाब की खुशबू आती है। मुझे सवाल यह है, जो 70 साल से हुसैन हुसैन कर रहा है उसमें हुसैनियत की खुशबू क्यों नहीं है? उसका तो हुलिया पुकार कर बताए, उसकी चाल बताए, भाई बोलने की जरूरत ही नहीं है तुम कौन हो, मेरे रवैये बताएंगे कि मैं कौन हूं।
हमारे रवैये पुकार कर बताएं कि हम कौन है। अली के चाहने वालों का तरीका बताएगा कि कौन है। जनाजा पुकार के बोलता था मुझे अली ने मारा है। बराबर के काटते थे अली। एक ग्राम और तोले माशे का फर्क नहीं होता था धड़ों में। सर पर मारते थे तो बराबर, धड़ पे मारते थे तो बराबर। जब ये कोई कहता था ना ये अली ने मारा है तो दूसरी आवाज आती थी तोल के देखो। अगर दोनों धड़ बराबर के होते थे तो कहते थे अली ने मारा है। एक शख्स पहुंचा है मदीने मुनव्वरा में, नबी की रहलत हो चुकी है, हजरत अबू बकर का दौरे हुकूमत है, और आकर कहा मेरे मौला नबी ने एक सफर में मैंने उन्हें खजूरें दी थी तो उन्होंने फरमाया था, मैंने जब उन्होंने मुझे हदिया देना चाहा तो मैंने मना कर दिया, फिर उन्होंने फरमाया कि जब तुम मदीने आओगे तो हम तुम्हें खजूरें देंगे, इतनी ही खजूरें तुम्हें हमारी तरफ से मिलेंगी। तो मैं आया हूँ, मुझे खजूरें चाहिए। उन्होंने कहा जी नबी की तो रहलत हो गई। कह रहे हैं नबी की रहलत हो गई, कलमा क्यों पढ़ते हो? फिर नबी का कोई वारिस जरूर है, तो मुझे तो खजूरें चाहिए। तो आवाज आई हजरत अबू बकर को, किसी ने कहा कि आप दे दीजिए। उन्होंने फरमाया नहीं, अली को बोला। मौला ने मौला को बुलाया गया। मौला से कहा गया अली इस ये खजूरें मांगने आया, नबी ने इसको से ली थी और जितनी ली थी इतनी देने का कहा था, तो आप दे दीजिए। वहां खजूरें रखी हुई थी, हजरत ने चंद मुश्त खजूरें उठाई मुट्ठी भर के और उसको दे दी। उसने गिनी तो बराबर थी। तो किसी ने कहा कि ये काम तो आप भी कर देते। तो हजरत अबू बकर ने फरमाया जब मैं गार में नबी के साथ था तो सारी रात की अल्लाह की बात हुई, अली की बात हुई। से मेरे मौला नबी ने कहा कि मेरे हाथ की गिरफ्त और अली के हाथ की गिरफ्त एक है। अल्लाह हू अकबर। भाई जब मारे मौला सर पे मारते थे तो धड़ बराबर गिरता था, कमर में मारते थे दोनों हिस्से बराबर के गिरते थे, तो तय किया जाता था कि ये अली का मारा हुआ है, जिसकी जरबत में अदालत हो उसकी हुकूमत में कितनी अदालत हो, उसके मिजाज में कितनी अदालत होती है। ऐ साहिबान ईमान, तक्वा उसका हक अदा करो, मफाद और मतलब का तक्वा नहीं। दीन फरोशी के लिए दीन नहीं, दीन दार बनो, दीन मदार ना बनो। बहुत सारे लोग होते हैं दीन मदार, दीन को अपने गिर्द घुमाते हैं, तो मदारी, मदारी वाला मदार, वो मदारी क्या कर रहा होता है, वो घुमा रहा होता है ना उसे जानवर को, तो ये दीन को भी अपने कहते हैं। नहीं है जीरो, मैं पैगाम दे रहा हूं। साहिबान तकवा, तकवा का हक अदा करो, वातसिमु बिहब्लिल्लाह जमीअन वला तफरुकू, और अल्लाह की रस्सी को मजबूती के साथ थामे रखो। अल्लाह अल्लाह की रस्सी क्या है और कहां लटकी हुई है, कैसी है रस्सी? मेरे मौला अली से पूछा या अली अल्लाह की रस्सी क्या है, फरमाया कुरान। मेरे मौला नबी से पूछा या रसूलल्लाह अल्लाह की रस्सी क्या है, फरमाया अली। कुरान और अली को जोड़ोगे तो अल्लाह की रस्सी बनेगी। अब अल्लाह की रस्सी के बारे में हुक्म क्या है, वातसिमु बिहब्लिल्लाह जमीअन, अल्लाह की रस्सी को मजबूती के साथ थाम लो, वल्ला तफर्रकू, और रस्सी के बारे में झगड़ा ना करो। कुरान लड़ने का मौजू नहीं है, अली लड़ने का मौजू नहीं है। मौला अली के नाम पे लड़ाई नहीं होनी चाहिए। और कुरान उनके 40 पारों का कुरान है, 10 पारे फला की बस्ती है। जवाब वो देना जिनकी बकरी ने खाया। बकरी कुरान खा गई, अल्लाह कह रहा है मैं हिफाजत करूंगा, बकरी खा गई।
قرآن کہہ رہا ہے یہ قرآن ہم اللہ کہہ رہا ہے قرآن ہم نے نازل کیا ہم حفاظت کریں گے یہ کہہ رہے بکری کی پتہ یہی ہوتا شیعوں کی دشمنی میں بکری مان لی کیا کہنے کا یہ بکری تو بکری بکری کے مالکوں کا انکار کرو اس لیے کہ اللہ نے کہا ہے کہ اس کی حفاظت میں نے نازل کیا ہم نے نازل کیا ہم ہی حفاظت کریں گے یہ حالت ہو گئی اتنا گر جاتے ہو کہ یہ 40 پاروں کا قرآن ہے اچھا بھائی کسی بھی شیعہ کا دروازہ بجا کر میں اپنے ان سنی بھائیوں سے سب سنی الحمدللہ سب شیعہ بھی بہت اچھے نہیں ہیں سب سنی بھی ایک جیسے نہیں ہیں کسی بھی شیعہ کا دروازہ بجا کر کہو گے بیٹا اپنے گھر سے قرآن لا دو یہ وہی قرآن لائے گا جو آپ کے گھر میں رکھا بغیر بتائے دروازہ بجائیں پہلے سے نہیں بتائیں کہ میں کیوں آیا ہوں قرآن دو نہیں ہے بھائی ایک ہی قرآن ہے یہودی خوش ہوتا ہے اس پہ صہیونی خوش ہوتا ہے اس پہ عیسائی اس پہ خوش ہوتا ہے کہ مسلمان تو قرآن پہ ہی لڑ رہے ہیں کہ وہ شیعوں کے 40 پاروں کو کسی ایک شیعہ نے آج تک کہیں لکھا کہیں بولا کہ ہمارے 40 پاروں کا قرآن ہے کس کتاب میں شیعوں کے لکھا ہوا ہے 40 پاروں کا قرآن آپ ہی لکھ رہے ہیں آپ ہی تہمتیں لگا رہے ہیں شیعہ تو دشمنی شیعہ کی دشمنی میں تو آپ یہ بول دیتے ہیں یہ خیال آتا ہے کہ اس سے یہودی خوش ہوتا ہے اسے مسلمان کمزور پڑتا ہے 56 اسلامی ممالک میں 1.5 ملک ہیں جو علی بن ولی اللہ کا کلمہ پڑھتے ہیں اور الحمدللہ پوری دنیا کے ظالموں سے اکیلے کھڑے بات کر رہے ہیں تم کبھی کہتے ہو کہ جی ان کا 40 پاروں کا قرآن ہے پھر کبھی کہتے ہو جی وہ تھوک کے کھلاتے ہیں کبھی کہتے ہو جی بچے ذبح کر کے ڈالتے ہیں نیاز میں اب ٹنڈو معاف کیجیے گا پنو آخر میں کتنی نیازیں ہوتی ہیں تو ہر نیاز پر ایک بچہ تو گم ہوتا میں کیا کروں میں عوامی خطیب ہوں تو کبھی کبھی میں اس لہجے میں بھی بات کرنی پڑتی ہے ماشاءاللہ ورنہ عقل میں ہر نیاز پر ایک بچہ تو گم ہوتا کوئی ایف آئی آر تو کٹتی ہے ہمارا بچہ گم ہو گیا یہ کیا بات ہوئی بھائی مجھے تعجب ہوا میں بحرین ایئرپورٹ پہ تھا میری کہیں کی کنیکٹنگ فلائٹ تھی تو وہاں ایک کچھ پاکستانی بیٹھے تھے اور سب ڈاکٹر تھے ابا ڈاکٹر اما ڈاکٹر بہوئے ڈاکٹر بیٹے ڈاکٹر 10-15 لوگ ڈاکٹروں کا پورا خاندان تو میں تو اپنے حلیے میں ہی رہتا ہوں آپ لوگوں کا نوکر ہوں یہ حلیہ میں آپ لوگوں کی نوکری میں رکھتا ہوں آگے مجھے دیکھ کر 85 لوگ آگے آ جاتے ہیں آپ شیعہ مولوی سوال کر لوں مختلف دنیا کی ایئرپورٹوں پر پاکستان کے تقریباً ہر ایئرپورٹ پر تو آپ شیعہ مولوی آپ سے سوال کر لوں تو میں پہلا جواب تو یہ دیتا ہوں میں پہن کے اس لیے پھر رہا ہوں کہ آپ سوال کر لیں خود ہی طے کرتے ہو ہمارے بارے میں بھائی ہم سے پوچھو ہم بتائیں گے نا ہم ماتم کیوں کرتے ہیں ہم بتائیں گے نا ہم کالے کپڑے کیوں پہنتے ہیں ہم بتائیں گے نا ہم علی و نبی اللہ خلیفۃ بلا فصل تک مولا علی کا کلمہ پڑھتے ہیں تو ہم دلیل دیں گے نا یا علی مدد ہم بولتے ہیں تو ہم جواب دیں گے نا یہ مسئلے ہمارے ہیں تو ہم بتائیں گے نا مسئلہ ہے ڈاکٹروں کا پوچھ رہے ہیں آپ مکینک سے بہتری کی طرف ہے یہ سوشل میڈیا کی جہاں پریشانیاں زیادہ ہیں وہاں اس کی برکتیں بھی ہیں بہت ساری چیزیں کلیئر ہو رہی ہیں مجھے تو ویسے بھی امام کے ظہور کی خوشبو آ رہی ہے اس لیے کہ امام کے ظہور سے پہلے حقائق روشن ہوں گے اور حقائق روشن ہونا شروع ہو گئے باتیں کھلنا شروع ہو گئی ہیں پریشانیاں کم ہونا شروع ہوئی ہیں البتہ کہیں پریشانیاں بڑھ رہی ہیں
जहाँ परेशानियां बढ़ रही हैं वो यहाँ पर रियाल भेज रहे हैं। जब पिछले दिनों पाकिस्तान में माहौल बनाया गया ना, तो कराची में जिन्होंने मुझे गालियां दी, तो हमने तो उन्हें गिफ्ट में कुछ भेजा है। आपकी मेहरबानी कि आपने हमें गाली दी, हमें अहले बैत की सुन्नत पे अमल करने का मौका मिल गया। तुम हमें गालियां दो, हम तुम्हें तुम्हारे साथ वो रवैया रखें जो अहले बैत ने अपने दुश्मनों। तो उस वक्त में ये बात तय थी कि ये बाकायदा बाहर का पैसा है, बाहर का पैसा है, और उस पैसे ने असर भी दिखाया। अफसोस हुआ बहुत, इतने बड़े बड़े लोग, इतने बड़े बड़े नाम बिक गए। कहने लगे 70 सालों में ऐसा नहीं हुआ जैसा अब हुआ है। तो मैंने कहा जी 70 सालों में ये भी नहीं हुआ कि अली फुलां भाई भाई, 70 सालों में ये भी नहीं हुआ था कि अमीर फलां जिंदाबाद, मैं पाक मेंबर पर नाम नहीं लूंगा। सालों में यह भी नहीं हुआ कि जब फतक मांगने गई थी तो माजल्ला खता पर थी, ये जुमला पहले भी कभी नहीं हुआ। 70 सालों में यह भी नहीं हुआ कि बेगुनाह बेखता फलाना फलाना, ये सारी बातें 70 सालों में नहीं हुई जो इस साल हुई है। और हमारे यहां से जिन्होंने बात की है उन्हों तो दावा ही नहीं करते कि वो आलिम है। जिन पर आपको गुस्सा है कि जी उन्होंने ऐसा कह दिया, तो वो तो दावेदार ही नहीं है कि वो आलिम हैं, मुज्तहिद हैं, मुफ्ती हैं। आपके यहां से बात करने वाले तो मुफ्ती हैं। खुदा के वास्ते मुल्क को इस रस्ते पे लाके ना खड़ा करो। हम पाकिस्तान के अंदर बराबर के शहरी हैं। एक सुन्नी ने पाकिस्तान को सोचा था, एक शिया ने पाकिस्तान को बनाया था। लिहाजा सुन्नी भी इस मुल्क के शहरी हैं और उनका हक है, हमारी जान है। हम तो भाई भी नहीं कहते, मैं तो उनको जान कहता हूं। हमारी जान है, प्यार करें, मोहब्बत करें, करीब लाएं। और आपकी और मेरी जो गलतियां हों मुझे उसे दूर करना चाहिए, उनकी जो गलतियां हों उन्हें प्यार से समझाना चाहिए। सारी काम सारी बातें हमारी भी ठीक नहीं है, हम सबको इस्लाह की जरूरत है। पूरा कोई नहीं है इस दुनिया में सिवाय 14 के, कोताहियां कमजोरियां हैं। जी बात आगे बढ़े, अल्लाह की रस्सी के बारे में झगड़ा ना करो। अली से अली के मौजू पे लड़ाइयां नहीं होनी चाहिए। अगर आपके शहर में कोई मौला अली को ज्यादा मानता है तो उसको मौला ज्यादा मानने का फायदा होगा, दुनिया में भी, खबर में भी, आखिरत में भी। लेकिन जो उससे कम मौला अली को मानता है ये उसे हकीर क्यों समझता है? वो जो मौला अली को इससे कम मानता है ये उसे हकीर क्यों समझता है? मेरी और आपकी क्या हैसियत है जब सलमान और अबू जर एक जैसा नहीं मानते थे? तो किसी में जुरत है कि वो हजरत सलमान को कुछ कह दे? किसी में हिम्मत है कि हजरत अबू जर को कुछ कह दे? हमें जुरत नहीं है, उनका मामला है, उनके मौला का मामला है जी। मेरे मौला नबी ने फरमाया जन्नत 4 लोगों की मुश्ताक, उसमें हजरत सलमान का नाम लिया, अबू जर का नाम लिया, मिर्दाद का नाम लिया, हुज़ैफ़ा यमान का नाम लिया, हजरत अम्मार का नाम नहीं लिया। तो साहबी ने पूछा या रसूलल्लाह आपने अम्मार का नाम नहीं लिया? 4 लोगों के नाम लिए और अबू, इतने बड़े मयारी लोगों में एक अम्मार भी तो है। एक लम्हे के लिए अली पे शक करेगा सुम्मा रजा, उसके बाद वापस अपने अकीदे पर आ जाएगा। तो ये उनके बराबर नहीं है। और वो कब शक करेंगे? जब सैयदात पर मौला अली के सामने हाथ उठाया जाएगा तो वो शक करेंगे एक लम्हे के लिए कि अली की ऐसी शजाअत, ऐसी बहादुरी और अली कुछ नहीं कर रहे। अली इस दर्जे का शुजा और बहादुर, अली कुछ नहीं कर रहे।
उनकी ज़ौजा के ऊपर दरवाजा गिराया जा रहा है, कुछ नहीं कर रहे, फिर एक मरतबा तौबा करेंगे, नहीं या अल्लाह मुझे माफ कर दे, मैंने अपने मौला पे शक किया। अजीजा ने गिरा, मैं दावत दे रहा हूँ, मेरे अजीज हैं, बात सभी अजीज हैं हमारे, जब हम हिंदुओं से प्यार की बात कर रहे हैं, ईसाइयों से प्यार की बात कर रहे हैं, जब हम सुन्नी मेरे हमारे अजीज और जान हैं, तो बाद शिया जो एक तनाव का शिकार है, वो हमारी जान है, हमारे अजीज हैं, उन्हें समझाएं, उनसे बात करें, ये तनाव खिंचाव अच्छा नहीं है, वो भी मौला अली के नाम पे, ये ज्यादा मानते हैं, वो कम मानता है, बहस खत्म करो, ना जुमले कसना, माहौल बनाना, इसका आपको फायदा नहीं होगा, किसी को कोई फायदा नहीं होगा, अगर जैद का बकर का अमर का मेरा आपका कोई नुकसान होगा तो आपका भी कोई फायदा नहीं होगा, तो तवज्जो दिलाएं, हमारे जान है, हमारी अजीज है, मौला के चाहने वाले हैं, गलतफहमियां दूर, अली के नाम पे लड़ाई नहीं होनी चाहिए, कुरान लड़ने का मौजू नहीं है, कुरान लड़ने का मौजू नहीं है, कुरान पे झगड़ा नहीं होना चाहिए, मौला अली के नाम पे झगड़ा नहीं होना चाहिए, कुरान ने कहा है वातसमू बिहब्लिल्लाह जमीअन, अल्लाह की रस्सी को मजबूती के साथ थामो और रस्सी के बारे में झगड़ा ना करो, मुमकिन है कोई मजलिस के बाद मुझे रोक ले और कहे जी हमने तो आज तक तर्जुमा ये नहीं सुना था जो आपने किया है, हमने तो ये सुना था कि तफर्रक़े में ना पढ़ो, अल्लाह की रस्सी को मजबूती के साथ थाम लो और किसी तफर्रक़े में ना पढ़ो, किसी लड़ाई में ना पढ़ो, किसी झगड़े में ना पढ़ो, ये तर्जुमा बहुत अच्छा नहीं है, तर्जुमे हमें दोबारा देखने चाहिए, मैं तर्जुमे पे तबसरा कर रहा हूँ, कुरान पे तबसरा करूंगा तो काफिर हो जाऊंगा, तर्जुमे पे हमें तजिया करना चाहिए, दोबारा से नजरसानी करनी चाहिए, कितनी आयतें हैं, कितनी हदीसें हैं जिनके तर्जुमे हम जल्दी में कर गए और भाई मशहूर हो गई, वो इन्नल हसना वल हुसैना सैयदा शबाब अहले जन्ना, हसन हुसैन जमाना ने जन्नत के सरदार है, कितना मशहूर है, ये तर्जुमा ठीक नहीं है, हसन हुसैन जमाना ने जन्नत के सरदार है, सब जगह लिखा हुआ होता है, हर इमाम बारगाह में लिखा हुआ होता है, ज्यादातर तर्जुमा ठीक नहीं है, नबी ने कब फरमाया है कि हसन हुसैन जमाना ने जन्नत के सरदार है, इन्नल हसन वल हुसैना सैयदा शबाब अहले जन्ना, शबाब अहले जन्ना, हसन हुसैन जमाना ने अहले जन्नत के सरदार है, और अहले जन्नत होने के लिए मरना जरूरी नहीं है, इसी दुनिया में अहले जन्नत बन जाओ, हसनैन सरदार है, सलावत है मोहम्मद व आले मोहम्मद, जमाना ने अहले जन्नत के साथ, तो अहले जन्नत तो यही होंगे ना, ये कितना मशहूर, कितनी मशहूर हदीस है, मगर तर्जुमा हम कितनी जल्दी में कर गए, एक और हदीस सुना दो, कितनी मशहूर हदीस है, मौला अली का फरमान है, सलूनी सलूनी कबल अन तफ्कदूनी, तर्जुमा करते हैं पूछो पूछो इससे पहले कि मैं दुनिया से चला जाऊं, तर्जुमे पर नजर आसानी होनी चाहिए, अगर ये तर्जुमा ठीक है तो ये तर्जुमा भी तो ठीक है ना, सलूनी सलूनी कबल अन तफ्कदूनी, पूछो पूछो इससे पहले कि तुम मर जाओ, अली से नहीं पूछोगे तो मर जाओगे, तवज्जो कर रहे हैं, तो ये तर्जुमा वातसिमु बिहब्लिल्लाह जमीअन वला तफर्रुकु, अल्लाह की रस्सी को मजबूती के साथ थामे रखो और झगड़े में ना पड़ो, लड़ाई में मत पड़ो, तफर्रुका ना करो, क्यों नहीं करें भाई लड़ाई, ये गलत आदमी है, जालिम है, जाबिर है, क्यों नहीं करें, उसे जुल्म कर रहा है, ज्यादतियां कर रहा है, क्यों इख्तलाफ नहीं करें, हर इत्तेहाद अच्छा नहीं है, हर इख्तलाफ बुरा नहीं है, वजह है इत्तेहाद अच्छा होता है तो इत्तेहाद अच्छा हो जाता है, इख्तलाफ की वजह बुरी होती है तो वो इख्तलाफ बुरा होता है, आदमी अगर गलत बात कर रहा है तो इख्तलाफ करें उसे, इख्तलाफ बंद हो जाए तो यूनिवर्सिटियां बंद हो जाएंगी, इदारे बंद हो जाएंगे, तहकीकाती रस्ते बंद हो जाएंगे, तहर्रुक खत्म हो जाएगा, एक घर में चार बहन भाई होते हैं, चारों में इख्तलाफ होता है, अल्लाह ने खिलकत में रखा है, इख्तलाफ बुरा नहीं है और ना ही इत्तेहाद अच्छा है, क्यों इत्तेहाद, अब किस बात पे इत्तेहाद हो,
अब आगे आयत सुनिए। अल्लाह की रस्सी को मजबूती के साथ थामे रखो, रस्सी के बारे में झगड़ा ना करो। इस रस्सी को अल्लाह ने नाम बदलकर समझाना चाहा। बाज़ औक़ात होता है ना, बच्चे को समझाता है उस्ताद तो एक बात समझ नहीं आ रही तो लफ्ज़ बदल देता है। तो अल्लाह ने भी, अल्लाह से ज्यादा बड़ा तो मौलिम कोई नहीं है ना, तो अल्लाह ने भी लफ्ज़ बदला, कहा कि अल्लाह की रस्सी को मजबूती के साथ थामे रखो, रस्सी के बारे में झगड़ा ना करो। वज़्कुरू नेमतल्लाहि अलैकुम, इस एक नेमत को याद करो, बार बार याद करो, बार बार दोहराओ। कुंतुम आदान, तुम एक दूसरे के दुश्मन थे, हमने इसे एक नेमत की वजह से, कुंतुम आदान, हमने तुम्हें भाई भाई बना दिया इस एक नेमत की वजह से। कुंतुम शफा हफरते मिन अन्नार, तुम दोजख में गिर चुके थे, हमने इस नेमत के जरिए तुम्हें निकाला है। या अल्लाह, वो नेमत क्या है बताएगा कौन जो कुरान जानता है? हमने मौला अली से पूछा वो नेमत क्या है, मौला ने सीने पे हाथ रख के फरमाया हम ही अल्लाह की बड़ी नेमत है। अहले बैत के जरिए से हम भाई भाई बने। अब इसी मजलिस में एमडब्ल्यूएम के दोस्त भी बैठे होंगे, इसी मजलिस के अंदर जेएसओ के जवान भी हैं, इसी में शिया उलमा काउंसिल के भी हैं, इसमें तकलीद करने वाले भी हैं, तकलीद न करने वाले भी हैं, इसमें जो मिसाल के तौर पर उस मिजाज के हैं वो भी हैं, और इस मिजाज के हैं वो भी हैं, इसमें सुन्नी भी हैं, इसमें शिया भी हैं, और हमने तो मजलिस इमाम बारगाह में की है ताकि किसी हिंदू के लिए भी दरवाजा बंद ना हो। संग नजरी तो वैसे ही अहले बैत के चाहने वालों उसको गुजरती नहीं है, थक तो नहीं रहे। आपका शौक और जौक भुला बैठा मुझे कि मेरे तक, मैं इस वक्त बहुत अच्छी तबीयत में नहीं हूं, लेकिन मुझे याद नहीं आ रहा कि मैं थोड़ी देर पहले तकलीफ में था। आपकी मोहब्बतों का, आपके आपके प्यार का, आपकी समाज का शुक्रगुजार हूं। तीन लोगों को या अली मदद नहीं कहना चाहिए, तीन लोगों को या अली मदद नारा हैदरी नहीं लगाना चाहिए। एक बुजदिल को, बुजदिल का क्या ताल्लुक भाई? मुझे वो सुन्नी बहुत अच्छा लगता है जो लाखों शियों में, नजफ में, मशहद में, करबला में, लाखों शियों में हाथ बांध के नमाज पढ़ रहा होता है, की वजह से अच्छा लगता है। एक वो लाखों शियों में हाथ बांध के नमाज पढ़कर बताता है जो दीन मैंने समझा है उस पे अमल करने की जुरत भी रखता हूं। दूसरा मुझे वो इसलिए अच्छा लगता है कि वो लाखों शियों में हाथ बांध के नमाज पढ़कर बताता है शियों से डरना नहीं, ये मारते नहीं है। प्यार उस सुन्नी से है, इतना ही गुस्सा उस शिया पर है जो चार सुन्नियों में हाथ बांध लेता है। ये हमारे 21वें ग्रेड के अफसरान, ये हमारे 19वें ग्रेड के अफसरान, ये हमारे पॉलिटिशियंस, ये हमारे सियासतदान जब चाहते हैं हाथ बांध लेते हैं। तुम पशिमान हो के अली को मानते हो, तुम नादिम हो के इमाम जाफर सादिक के फिक्र पे अमल करते हो, सीना ठोक के कहो के अली वाले।
में बकरी को बुज कहते हैं, जिसका दिल नरम हो ना, छोटा दिल, वो एक इशारा करेंगे तो डरती है। बकरी दिल, बुज दिल, कारनादारी बुज बखर कहते हैं पुरानी मुहावरे फारसी में, कोई काम नहीं है तो बकरी खरीदो। बुज दिल और अली वाला, ये काफिया जुड़ नहीं रहा। एक बुजदिल को मौला अली का नाम लेने से पहले तैयारी करनी चाहिए, तवज्जो है। दूसरा, जिसे अली अली नहीं पुकारना चाहिए वो है कंजूस। कंजूस, 2000 acres की जमीन है, बटन टूटा हुआ। चप्पल का बंद टूटा हुआ है, दो रंग की चप्पल पहनी हुई है जी। दो हुलिया ऐसा है, कहने लगे जी कौन है, कहने जी इनकी 2000 acres की जमीन। तो कपड़े अच्छे क्यों नहीं पहने हुए, कहने डाकू उठा लेंगे। अजीब बात नहीं है, जो इंसान अपने ऊपर ना लगाता हो वो इमाम बारगाह पे क्या लगाएगा। वो मस्जिद पर क्या लगाएगा, वो मदरसे की दीवार कैसे सही करवाएगा, वो शहर के फकीरों मिस्कीनों यतीमों बेवाओं का ख्याल क्यों करेगा। सुभान अल्लाह, माशाल्लाह, जबरदस्त। कहने लगे मौलवी खुम्स खाते हैं, खुम्स नहीं देना। तो जो तुम नहीं दे रहे तो तुम भी तो खा रहे हो। अगर किसी मौलवी पर एतबार नहीं है तो ये बहाना नहीं चलेगा, नहीं दो मौलवी को। शहर की मस्जिद, इमाम बारगा टूटी, मदरसा पंखा जला हुआ है, मोटर जली हुई है इमाम बारगा की, मस्जिद की दरिया फटी हुई है, पंखे जले हुए हैं, बल्ब फ्यूज हुए हैं, और शहर में लिस्ट जो बनाई तो मालूम है जी, लिस्ट जब बनाई तो मालूम है कि सैकड़ों की तादाद में जिन पे खुम्स ज़कात वाजिब है, मगर वो कहते हैं खुम्स दे दिया तो बचेगा क्या। खुम्स होता कितना है जी, 1,00,000 में 20,000। तो कहने गए खुम्स दे देंगे तो बचेगा, तो तुम 20,000 रख लो, 80,000 दे दो। तो ये अपने आप को धोखा दे रहा है ना, ये किसी का क्या बिगाड़ रहा है, ये अपने आप को धोखा दे रहा है। तो कंजूस को, थके तो नहीं, कंजूस को मौला अली का नाम लेने से पहले तैयारी करनी होगी, और कुछ जेब वेब थोड़ा से तैयार करनी होगी। अली वाला कंजूस नहीं होता, थोड़ा सा धीमे लहजे में कह रहा हूं, जिसे बुरा लगे वो कान में भी डाल ले। पंजाब की कोई मस्जिद, शिया या सुन्नी, कोई मस्जिद मुझे टूटी भी नहीं मिलती, किसी मस्जिद की टूटी टूटी भी नहीं मिलती, पंखा जला हुआ नहीं मिलता, बल्ब फ्यूज नहीं मिलता। पंजाब के किसी मदरसे के और किसी इमाम बारगाह का हाल खराब नहीं, मगर जरा नहीं सुनिएगा जिसे बुरा लगे, मगर सिंध के अंदर हाल अच्छा नहीं है। मदरसों की दीवारें गिर रही हैं, फर्श टूटे हुए हैं, इमाम बारगाहों की हालत बहुत अच्छी नहीं है जी, मस्जिदों का हाल अच्छा नहीं है। और अगर लिस्ट बनाए तो सिंध के अंदर अक्सरियत मौला अली का नाम लेने वालों की है। अली वाला कंजूस कैसा है, पूरी दुनिया में सबसे शान से सबसे ज्यादा 20% के ऊपर नहीं जाइएगा, मुझे पता है मैं उतरूंगा तो आप कहेंगे फला देखिए, फला इमाम बारगाह देखिए बड़ा अच्छा बना हुआ है, तो 20% मुझे भी पता है। बात गालिब की होती है, अक्सरियत की होती है। तो दूसरा वो शख्स जिसे मौला अली का नाम लेने से पहले सोचना चाहिए वो कंजूस है। कंजूस और अली वाला हो नहीं सकता।
और तीसरा शख्स बता दूं, छोटे दिमाग वाला, तंग नजर, घुटे हुए दिमाग वाला। तंग नजर कभी शिया नहीं होता, छोटी सोच रखने वाला कभी शिया नहीं होता। वो उनका, ये इनका, ये हमारा, वो तुम्हारा, नफरत करने वाला, लड़ने वाला, वो शिया नहीं होता, वो अहले बैत का चाहने वाला नहीं होता। ना लिसान जबान की बुनियाद पे फर्क डालता हो, ना कौमियात की बुनियाद पर, इन बुनियादों पर काम करने वाला कभी अहले बैत का चाहने वाला नहीं होता। वसत कलबी, सियाए सदर, बर्दाश्त, तहम्मुल, मिजाजी, सबको गले लगाना, सबसे प्यार करना, सबके लिए दरवाजा खुला रखना, ये अहले बैत के चाहने वालों की निशानी है। अल्लाह की रस्सी, अल्लाह की इस नेमत को बार बार दोहराओ। तुम दुश्मन थे, तुम जहन्नुम में जा चुके थे, इस एक नेमत की वजह से बाहर निकले हो। तो इस मजलिस में सब बैठे हैं ना, इस मजलिस में सब बैठे हुए, तो कौन कहता है हमारे अंदर इख्तलाफ है? कहां इख्तलाफ है, कहां इख्तलाफ है? हमें जो चीज जोड़ देती है उस मकनातीसी कैफियत को मोहब्बत अली कहते हैं। हम दोबारा एक हो जाते हैं, ठीक है बाहर ये उस फला जगह ऐसा, लेकिन जिस नाम पर हम जमा होते हैं वो मौला अली। थक गया मुझे लगता है, बहुत देर हो गई पढ़ते। यूं तो हम जब दुनिया में आए तो जाहिल पैदा हुए। मैं नहीं कह रहा, कुरान कह रहा है, अल्लाह अखरजकुम मिन बुतून उम्महातिकुम ला तअलमून शैअ। हूँ छोटा फकीर सा आदमी, मगर आइंदा मजलिस करें तो जगह बड़ी करें। सलवात पढ़े जरा मोहम्मद वाले। अभी जो अंदर आ गया है ना, वो बाहर जाने का रास्ता नहीं है, वो कहेगा कि कब खत्म करेगी मजलिस। एक और सलवात करें, इससे बेहतर सलवात। तवज्जो कर रहे हैं, हम दुनिया में आए तो जाहिल पैदा हुए। वल्लाहु अखरजकुम मिन बुतून उम्महातिकुम ला तअलमून शैअ। हम जब दुनिया में आए तो क्षय के बारे में भी नहीं जानते थे, ऐसे दुनिया में आए। अब जब दुनिया में हम कुछ भी नहीं जानते थे तो क्या करें कि हम जानने वाले बन जाएं? तो जो खुद नहीं जानता वो किसी को जानकारी और इल्म और तालीम नहीं दे सकता। तो फिर फितरत का तकाजा है, उस दरवाजे पर आ जाओ जब दुनिया में आए, जो दुनिया में आए तो आलिम पैदा हुए। और वो ये घराना है, जब दुनिया में आया तो इल्म लेकर आया, गोद में आके कहा कुरान सुनाओ, तौरात सुनाओ, इंजील सुनाओ, ये घराना जो वहां से पढ़कर आता है। और अल्हम्दुलिल्लाह इस दरवाजे पर हम बैठे हैं, हमें इस दरवाजे पर बैठने पर अल्लाह का शुक्र अदा करना चाहिए। बेशक बेशक, इससे अच्छी इससे बड़ी अल्लाह की नेमत कोई नहीं है। कौन कहाँ बैठा है मुझे इससे गरज नहीं है, मगर हम जहाँ बैठे हैं वहाँ से जन्नत का रास्ता बनता है। और यकीनन ऐसा ही है, हम जितनी देर मजलिस में बैठे होते हैं तो जन्नत में होते हैं। जन्नत इत्मीनान कल्ब की जगह है, और सुकून और इत्मीनान जहाँ नसीब हो रहा हो वो जन्नत है। इसीलिए घर को जन्नत कहा जाता है, माँ की खिदमत को यानी पैरों को जन्नत कहा जाता है। हमारे माँ के पैरों के नीचे जन्नत है, इसकी खिड़की नहीं लगी हुई, माफ़ कीजिएगा, यानी खिदमत में जन्नत है। माँ के आगे झुकोगे तो जन्नत है, माँ को खुश करोगे तो जन्नत है। झुको, पैरों की तरफ जाओ उसके, उसका अदब करो,
ये मतलब है, वरना ये ज़ाहिरी तौर पे कोई जन्नत नहीं है वहाँ पर। इत्मीनान कल अजीज़ो, जब ज़माना परेशानियों में घेर ले, मुश्किलात बढ़ने लगें, तो मौला रज़ा फरमाते हैं खबरदार, पैसे के छिन जाने पे रोना नहीं, ज़मीन के कब्ज़े पे रोना नहीं, नौकरी के छिन जाने पर परेशान नहीं होना। फ़क के लिए हुसैन मजलिस में आ जाना और हमारे जद हुसैन पे रो लेना, तुम्हारी सारी परेशानियाँ दूर हो जाएंगी। समझाया और कहा जा सकता है उन दोस्तों को जो रोने के हवाले से अभी उलझन का शिकार हैं। अल्हम्दुलिल्लाह कुछ मसाइल वाज़े हुए हैं, हमारी बड़ी अहले सुन्नत शख्सियात ने बातें कुछ कह दी हैं, फरमा दी हैं कि हुसैन पे रोना बेदत नहीं है, बल्कि बरअक्स है, सुन्नत है। नबी रोए हैं अपने बच्चे पर, और फिर हम तो रोते इस वजह से भी हैं कि अब कहते हैं जी दिखावा बनावट फला, ये हम जा रहे हैं, हमारा अल्लाह जाने भाई, दिखावा बनावट ये हमारा मामला है, और ये जुलूस निकालना और ये शोशा करना दिखाना इसके ऊपर, वो सिर्फ इमाम हुसैन का चेहरा क्यों, सारे इमामों का चेहरा क्यों नहीं, तुमसे एक चेहरा बर्दाश्त नहीं हो रहा, हमने अगर सबका चेहरा किया तो क्या होगा, ये तो कोई बात नहीं हुआ करे। अगर इस लहजे में बात करूँ मैं, हमारे आइम्मा ने जो हमें तरीका दिया है, अहले बैत ने जो हमें तरीका समझाया है, हम उस पर अमल कर रहे हैं। हमारा मजलिस में रोना, हमारा फर्श अज़ा पे बैठना, हमारा काले कपड़े पहनना, इसके पीछे कोई बात होगी, इतना बड़ा मकतब, इतना बड़ा मसलक, उसको पूरे मसलक को आप कुछ ना कुछ कह देते हैं, कुछ भी नहीं होता। हमारा इंतहाई कमज़ोर जाकिर भी कभी गैर शिया को कुछ नहीं कहता, कभी नहीं कहता कि मिसाल के तौर पर मुझे माफ़ कीजिएगा सुन्निया से, देवबंदिया से, कभी नहीं कहता, वो तो कहता है मेरे सुन्नी शिया भाई हो, मेरे सुन्नी शिया, और आप पूरी कौम को कह देते हैं शिया ऐसे शिया वैसे। खुदा के वास्ते मैं सुन्नी भाइयों से कहूँगा कि अपने उलमा को मुफ्तियों को जाके झंझोड़ो, ये मौलाना ये क्या बात कर रहे हैं आप, ये किस लहजे में आप बात कर रहे हैं। इमाम हुसैन पर रोने वाले वो बताएंगे ना कि हम रोते क्यों हैं। पंजतन के पांच जनाजों का हाल सुन लीजिए, शायद किसी को समझ में आ जाए कि हम रोते क्यों हैं। अल्लाह ने जिनकी खातिर कायनात बनाई, नबी के जनाजे में कौन था, नबी के जनाजे में कौन था, बहरहाल वो नहीं थे। नबी के जनाजे में रोना नहीं है इस बात पर। मौला अली पर एतराज हुआ कि अली ने नबी का जनाजा दफना दिया, अली ने नबी का जनाजा दफना दिया, हमारा इंतजार नहीं किया। मौला ने फरमाया मैं वारिस हूँ, मैं शरई वारिस हूँ, मेरे ऊपर जिम्मेदारी थी कि मैं नबी को गुस्ल व कफन दे के और कब्र के हवाले करूँ, मैं किसी के इंतजार का पाबंद नहीं था। उम्मत का एतराज हुआ नबी के जनाजे में, हमारा इंतजार नहीं हुआ, नबी को दफना दिया, जनाजा उठा दिया। इस घर में दूसरा जनाजा हुआ जनाब जहरा का, पिचहत्तर या पिचानवे दिन बाद सैयदा फरमा रही है मुझे रात को गौसल दीजिएगा, अजर कमर अल्लाह, मुझे रात को कफन पहनाइएगा, या अली मुझे रात को ही दफना दीजिएगा और मेरे जनाजे में किसी को शरीक ना कीजिएगा। दूसरा जनाजा हो रहा है, अय्यामे फातिमिया हैं, आप रोने के लिए आमादा हैं। अल्लाह किसी छोटे बच्चों वाली माँ को इस आजमाइश में मुब्तला न करे। अगर कोई खातून दुनिया से जा रही हो और उसके बच्चे छोटे हो ना, तो वो बहुत मुस्तरिब होती है, कभी सोचती है इस बच्चे का क्या होगा, कभी कहती है वो तो बहुत सादा सा है, वो कैसे जिंदगी गुजारेगा, कभी कहती है मेरी वो बच्ची तो बहुत सीधी सी है, उसके साथ क्या गुजरेगी। जब जनाब जहरा की शहादत करीब हुई ना, तो मौला अली को फरमाया मेरी जैनब का ये मिजाज है, या अली मेरी जैनब का ख्याल रखिएगा, फरमाया मेरे हसन का ये मिजाज है, फरमाया मेरे हुसैन का ये मिजाज है, और अली आप मेरे बाद शादी ज़रूर कीजिएगा, मगर देखिए मेरे बच्चों का ख्याल रखिएगा। अल्लाहु अकबर। फिर हर एक बहन भाई से अलहदा अलहदा भी वसीयतें की,
इमाम हसन को बुला कर कहा हुसैन का ख्याल रखना, हुसैन को बुला के कहा हसन का ख्याल रखना, फला मसले में भाई का साथ देना, और फिर जब सारे बच्चों को बुला लिया तो आखिर में कहा जैनब को बुला दो, मेरी बीवी हुजरे में है। जनाब जैनब को बुलाया, क्या साल है क्या सिन है, 4 साल का सिन, जनाब जैनब 4 साल की हैं। बुला के कहा जैनब वो संदूक चा उठा के लाओ। अब जनाब जैनब संदूक चा उठा के लाई, खोला तो उसमें कफन रखे हुए थे। बड़ी जिम्मेदारी दे रही है जनाब जैरा, जैनब इसमें क्या रखा हुआ है, अम्मा इसमें कफन रखे हुए हैं। जैनब ये जन्नत से जिब्रील 5 कफन लेकर आए थे और 5 हनूत लेकर आए थे, और ये 5 तन के कफन थे जो जन्नत से आए थे। 1 कफन तुम्हारे नाना को दे दिया, ये 4 कफन हैं। मुझे 1-1 कफन दिखाती रहो तो मैं तुम्हें बताऊं कि कौन सा कफन किसका है, और ये जिम्मेदारी तुम्हारी है 5 तन के कफनों की। 1 कफन देख कर फरमाया, उठा के दिया, अम्मा ये कफन का बेटा, ये कफन कुछ दिन बाद तुम्हारे बाबा, इन्हीं दिनों में तुम्हारे बाबा घर में आएंगे और तुमसे कहेंगे जैनब अपनी माँ का कफन दे दो, तो ये मेरा कफन है, इसके साथ हनूत भी रखा हुआ है जन्नत से है, ये मेरा कफन है। दूसरा कफन देख कर फरमाया, जैनब कुछ मुद्दत के बाद तुम्हारा भाई हसन घर में आएगा और तुमसे कहेगा बाबा अली का कफन दे दो, तो ये बाबा अली का कफन है। तीसरा कफन देखकर फरमाया, बेटा कुछ मुद्दत के बाद तुम्हारा भाई हुसैन घर में आएगा और तुमसे कहेगा कि हसन भाई का कफन दे दो। अजरो कमल अल्लाह, अजरो कमल अल्लाह, जो रोने आए हैं अपनी आवाजों का आजाद करिए, अल्लाह आपको अजर सवाब अता फरमाए। जब बुलंद आवाज से गिरिया होता है ना तो इमाम सादिक दुआ देते हैं, इमाम बाकर दुआ देते हैं ऊंची आवाज में रोने वालों को, बेटा तुम्हारा भाई हुसैन घर में आएगा और तुमसे कहेगा भाई हसन का कफन दे दो, तो ये भाई हसन का कफन है। अज़ादारों अब आखिरी कफन रह गया था, आखिरी कफन रह गया था। अजब नहीं जनाबे जैनब सोच रही हो कि अब कहेंगे ये भाई हुसैन का कफन है, तो उसे देखकर रोने लगी और कहने लगी ये भी हसन का कफन है। तो जनाबे जैनब ने रोते हुए कहा, अम्मा भाई हुसैन का कफन, फरमाया जैनब हुसैन का कफन जन्नत से नहीं आया, मेरा बच्चा करबला में बगैर कफन। अजरो कमल अल्लाह, बहुत गिरिया हो गया, मेरे हिस्से की मजलिस मुकम्मल हो गई। इस घर में 75 या 95 दिन के बाद जनाबे जहरा का जनाजा है। जनाबे जहरा के जनाजे में 6 या 4 आदमी हैं। अल्लाह आप सबको सालिम रखे, पर नवाकिल में अगर कोई मौत पर शख्स मर जाए तो सारा शहर बंद हो जाता है ना, जनाजे में लाखों हजारों लोग शरीक होते हैं ना, सैयदा से बड़ा कोई है कायनात, सैयदा के जनाजे में 6 या 4 आदमी। हमसे कहते हैं कि हम रोते क्यों हैं, उम्मत को एतराज हुआ कि नबी के जनाजे में नहीं बुलाया था, अब जहरा के जनाजे में भी अहले बैत ने नहीं बुलाया। इस घर में 3रा जनाजा हुआ मौला अली का, 2 लोगों ने जनाजा उठाया। अहले सुन्नत की रिवायत के मुताबिक ये जनाजा आगे से खुद उठेगा, पीछे से हसनैन तुम उठाना। अहले सुन्नत के मुताबिक 2 लोगों ने जनाजा उठाया जी। 250 साल तक अली की कब्र को छुपाया गया। हज्जाज इब्ने यूसुफ ने 3,000 जगह गढ़े खुदवाए कूफे और नजफ में कि यहां से अली का जनाजा निकलेगा और मैं उसे सूली पर लटकाऊंगा। कहने लगे अहले बैत ने हमें जनाजे पे नहीं बुलाया, नबी के जनाजे में नहीं बुलाया, जहरा के जनाजे में नहीं बुलाया, अली के जनाजे में कहा अहले बैत हमें अपने जनाजों में नहीं बुलाते। बहुत आरजू थी ना इन्हें, बार बार कहते थे ना हमें अहले बैत के जनाजे में बुलाओ, बार बार 3 जनाजों में नहीं बुलाया तो शिकायतों का भरमार कर दिया। ये पहला जनाजा था जो उम्मत के कांधों पर दिया, वो इमाम हसन का जनाजा था। उम्मत ने तीर मार दिया और 5वें जनाजे का हाल सुनेंगे, कितने घोड़े दौड़ाए, जैनब नहीं पहचान सकी, क्या तुम ही जैनब के भाई हुसैन?
کو قبول فرما، مرحوم و مرحور مرحومین مغفورین کے درجات کو بلند فرما، امام زمانہ کے ظہور میں تعجیل فرما، ہم سب کو حضرت کے نوکروں میں شمار فرما، مرحومین کی مغفرت کے لیے بلند تر صلوات فرما۔